ज़्यादातर जो है नॉर्मली 3 तरह की वायर होती है और बाद में चार भी होती है, ठीक है। और जो इसके अंदर जो 3 वायर होती है ना, वो एक होती है ब्राउन, एक होती है ब्लैक, एक होती है ब्लू। 3 टाइप्स की इसके अंदर वायर होती है। अब इन वायर को आगे फिर हमने जो है यहाँ से वोल्टेज के साथ कनेक्ट किए होते हैं, लगा करके सामने और ये फिर आगे इसके साथ कनेक्ट होते हैं वायर। ब्राउन जो है इसके ऊपर हम 24 वोल्ट डीसी देते हैं। 24 वोल्ट डीसी ये ब्राउन टर्मिनल के ऊपर हम देते हैं। और जो ब्लू है इसके ऊपर हमारे पास 0 वोल्ट या कॉम का टर्मिनल यहाँ पे कनेक्ट करते हैं। और जो ब्लैक है ये सेंसर का आउटपुट होता है। ये सेंसर आउटपुट होता है। अब आउटपुट जो है वो वेरी करता है। 2 टाइप सेंसर में मजीद फिर फर्दर जो है आगे 2 टाइप की वायरिंग होती है। एक को हम कहते हैं NPN और दूसरा होता है PNP। NPN जो है जब ये किसी को डिटेक्ट करता है तो आउटपुट पे 0 वोल्ट देता है। जब किसी को डिटेक्ट करता है आउटपुट पे यहाँ पे क्या देगा, ये 0 वोल्ट, अगर ये NPN होगा। और PNP और अदरवाइज जो है 24 वोल्ट देगा। यानी जब डिटेक्ट नहीं करेगा तो आउटपुट पे 24 वोल्ट आएगी, तो जब डिटेक्ट करेगा तो 0 वोल्ट आएगी। और जो PNP है ये आउटपुट पे 24 वोल्ट देता है। जब किसी को डिटेक्ट करते हैं तो 24 वोल्ट देते हैं, अदरवाइज 0 वोल्ट रहता है। जब किसी को डिटेक्ट करता है 24 वोल्ट देता है, और जब डिटेक्ट नहीं करता तो ये 0 वोल्ट देता है। अब इस तरीके से आउटपुट पे अगर ये NPN टाइप है तो ये जैसे किसी को डिटेक्ट करेगा तो आउटपुट पे 0 वोल्ट देगा। और अगर PNP टाइप है तो डिटेक्ट करने के बाद आउटपुट पे 24 वोल्ट देगा। वो 0 वोल्ट और 24 वोल्ट सिग्नल को आगे हम यूज करते हैं अपने मतलब कामों के लिए। अब मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे सर ये सेंसर की वायरिंग है सर, ये हर सेंसर का इसी तरह वायरिंग होगी सर? हाँ, हर सेंसर इस तरह वायरिंग होगी। किसी बाद सेंसर में एक्स्ट्रा टर्मिनल भी होते हैं, लेकिन ये 3 टर्मिनल तो हर सेंसर में होते हैं। बाद में जिस तरह हमारे पास लाइट सेंसर है ना, उसमें एक टर्मिनल होता है बोर्ड का। इसमें फिर आगे डार्क मोड और लाइट मोड दोनों होते हैं। उसको मोड को ऑन करें डार्क मोड में काम करेगा, दूसरी तरफ टर्न करें तो वो लाइट मोड में काम करेगा। तो ये बाद सेंसर में 4 वायर होती हैं, लेकिन ज़्यादातर में 3 वायर होती हैं, ठीक है ना। तो हम जब भी सेंसर के साथ काम करेंगे तो इस तरीके से हम इसको देखें। यहाँ पे मेरे पास एक सेंसर लगा हुआ है, ये एक सेंसर है, ये मेरे पास एक सेंसर लगा हुआ है। इसमें देखें, इसमें 3 तरह के वायर हैं। अगर आप करीब से देखेंगे तो 3 तरह के वायर हैं। ये आगे तो मैंने ये अलग कलर से लगाए हुए हैं, एक ब्राउन है, एक ब्लू है और एक ब्लैक है, ठीक है ना। अब ब्राउन के ऊपर हम 24 वोल्ट देंगे, ब्लू के ऊपर हम 0 वोल्ट देंगे और ब्लैक के ऊपर आउटपुट। सेंसर का आउटपुट PLC का इनपुट होता है, ये बात ध्यान में रखनी है, ठीक है। अब मैं जब भी PLC के इनपुट पे सेंसर कनेक्ट करूंगा तो इसके आउटपुट को PLC के इनपुट पे कनेक्ट करूंगा ब्लैक के साथ, ब्लैक के साथ, ठीक है। अब फर्ज करें मेरे पास PLC के इनपुट से मैंने यहाँ पे टर्मिनल दिए हुए हैं, PLC के इनपुट से मैंने टर्मिनल ये देखो, इसको लिखो भी है X1। ये जो X1 है ना ये ट्रेनर के ऊपर जो X1 है, तो करीब आ जाए, ट्रेनर के ऊपर आपको नजर आए। ट्रेनर के ऊपर जो X1 है ये यहाँ से मैंने वायर करके यहाँ निकाला हुआ है, ठीक है। अब इसके साथ मैं कनेक्ट करूँगा इसके ब्लैक टर्मिनल को, क्योंकि इनपुट है ना। X1 क्या होता है,
इनपुट होता है ना, इसको मैंने ब्लैक टर्मिनल कनेक्ट कर लिया। उसके बाद ये टर्मिनल जो है ये कॉम है, कॉम से हमारा 0 वोल्ट है। 0 वोल्ट को मैं कनेक्ट करूँगा ब्लू के साथ, ठीक है, ब्लू के साथ मैंने 0 वोल्ट को कनेक्ट कर लिया। और उसके बाद एक और टर्मिनल होगा यहाँ पे ब्राउन, और ये 24 वोल्ट, ये देखिए इसके ऊपर मैंने लगाया 24 वोल्ट। ये पीएलसी के आउटपुट में जो 24 वोल्ट हमारे पास जनरेट होता है ना टर्मिनल, उससे मैंने कॉमन करके लिए हुए हैं। तो इस 24 वोल्ट को मैं इसके साथ कनेक्ट कर लूँगा तो इसकी वायरिंग कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है ना। सेंसर इस तरीके से कनेक्ट करेंगे। अब हम क्या करते हैं कि इस पीएलसी के ऊपर हम एक 2 एक्सपेरिमेंट करते हैं। एक तो हम इस बल्ब को ऑन करते हैं पीएलसी के जरिए से, ये ऐसी बल्ब है ना 220 वोल्ट पे चलता है, इस थ्रू रिले इसको हम कंट्रोल करेंगे। हम पीएलसी से रिले को ऑन करेंगे, 24 वोल्ट सिग्नल जाएगा रिले को, रिले जैसे ही एनर्जाइज होगा उसके साथ हमने बल्ब को लगाए हुए, बल्ब चलने लग जाएगा। दूसरा हम ये हमारे पास डीसी मोटर है, ये तो डीसी मोटर है, 24 वोल्ट डीसी मोटर है। ये तो डायरेक्ट पीएलसी के आउटपुट के साथ आप कपल कर दें, इसको लगा दें, तो जैसे ही पीएलसी ऑन होगा, ये लगी हुई है, किस टर्मिनल पे लगी हुई है, ये लगी हुई है Y5 पे, Y5 पे मोटर लगी हुई है। और ये लगा हुआ है तो हम देख लेते हैं कहाँ पे लगा हुआ है। Y0 पे लगा हुआ है, ये आ रहा है, वो नहीं ये Y0 नहीं है, सॉरी Y3 है, Y3 पे लगा हुआ है आपका ये बल्ब, ठीक है। और आपके जो है मोटर जो है ये लगी हुई है Y5 पे, और एक एलईडी मैंने लगाई हुई भी 24 वोल्ट एलईडी है, 24 वोल्ट डीसी एलईडी है। इसको मैं कनेक्ट कर रहा हूँ इसके टर्मिनल Y1 पे, ये Y1 पे लगा हुआ, ठीक है। मतलब ये इसके आउटपुट है ना पीएलसी के, Y1 है, Y2 है, Y3 है, Y7 तक का आउटपुट इसके अंदर मौजूद है ना, और इस तरह Y7 तक X7 तक इनपुट इसके अंदर मौजूद है। तो मैंने इसी के साथ डायरेक्ट चीज़ें कनेक्ट की हुई हैं, ठीक है। अब हम सिंपल एक प्रोग्राम बनाते हैं, सिंपल प्रोग्राम हम बनाते हैं, और वो प्रोग्राम ये है कि हम पहले इस लैंप को ऑन करते हैं, कुछ डिले के बाद हम क्या करते हैं, कुछ टाइमर लगाते हैं, थोड़ा सा डिले दे, ये लैंप ऑन हो जाए। तो मैं क्या करता हूँ, एक इनपुट लेता हूँ X1, उसके साथ मैं लगाता हूँ टाइमर T0 के 100, और उस टाइमर का कंटेक्ट यहाँ पे लेता हूँ T0, और उसके साथ मैं लगा देता हूँ अपने उस रिले को जिसके साथ ये बल्ब लगा हुआ। ये रिले हमारे पास क्या था, Y5 था ना, इसको हमने कनेक्ट किया हो गया Y3 पे, तो ये Y3 यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपके पास उसी तरीके से प्रोग्राम का एंड आ जाएगा। अभी जरा आप इस पर प्रोग्राम बनाएं, किसी को एक बंदा बैठे थे, ये वाला प्रोग्राम बनाए, जो मैंने यहाँ पे प्रोग्राम बनाए, इस प्रोग्राम को बनाए आप आ जाए, आप अगर बनाएंगे थोड़ा भी पास करना, साफ करना और पास करना।